आज फिर गुजरा ज़माना याद आता है। मुझे घर का खाना याद आता है। दिन भर की थकावट जब भूख में बदलती है, वो प्यार से माँ का खिलाना याद आता है। मेरी खातिर तेरा रोटी पकाना याद आता है। अपने हाथों को चूल्हे में जलाना याद आता है। वो डांट डांट कर खाना खिलाना याद आता है। मेरे वास्ते तेरा पैसे बचाना याद आता है। कहीं हो ना जाए घर की मुसीबत मुझको मालूम, छुपाकर तकलीफें तेरा मुस्कुराना याद आता है। जब आए थे तुझे हम छोड़कर परदेस मेरी माँ, मुझे वो तेरा आंसू बहाना बहुत याद आता है।